ये वाटर फाउंटेन के लिए कंट्रोल पैनल है जो आप होटल एंड रिसोर्ट में यूज़ कर सकते हो। उसके अंदर हमने 6 पंप 3 फेस के दिए हैं और 5 पंप सिंगल फेस के दिए हैं। यहाँ पे 7 इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले दिया है, RYB इंडिकेटर लैंप दिया है। सभी पंप को बाईपास में ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे सिलेक्टर स्विच दिया है। तो ये सिस्टम को आप RTC टाइमर के हिसाब से ऑन ऑफ कर सकते हो। दिन में 5 ऑन ऑफ साइकिल सेट कर सकते हो। आइदर इसको साइक्लिक टाइमर में भी आप चला सकते हो, 1 आवर ऑन 1 आवर ऑफ, ऐसा साइक्लिक टाइम आप सेट कर सकते हो, उसको ऑटो में चला सकते हो। उसके अलावा आप फ्लोट स्विच से भी इसको कॉन्फ़िगर करके ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ कर सकते हो। तो सारे के सारे पंप एक ही फ्लोट स्विच से ऑन ऑफ होते हैं। और आप फ्रेश वाटर का भी इनपुट ले सकते हैं। जब भी आपका सम्प में पानी खत्म हो जाता है, सॉलिनॉइड वाल्व ऑपरेट करके आप फ्रेश वाटर इनपुट ले सकते हो।